अदबिल्लिनशावी बसमीम् अल्लामक वरम वक्त नादरी हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग खैरआफ़ीत से होंगे नादरी महब्बत करना कोई जुर्म नहीं है लेकिन महब्बत में धोखा देना ये बहुत बड़ा जुर्म है मोहब्बत में किसी की ज़िंदगी ख़राब करना मोहब्बत में किसी को जलील करना मोहब्बत में किसी की ज़िंदगी को तबाह बर्बाद कर देना ये बहुत बड़ा दुख है जुल्म है तो अगर किसी के साथ आपका दिल लगा हुआ है और आप चाहते हैं कि उसके दिल में आपकी मोहब्बत पैदा हो जाए और मोहब्बत भी ऐसी हो कि ज़िंदगी भर साथ निभाने का वादा हो जाए जिंदगी भर उसमें आपको कभी दुख ना हो आपको कभी परेशानी ना हो तो उसके लिए आप ये अमल करें लेकिन शर्त यह है कि यह अमल उन्हीं के लिए है कि जो वाकई मोहब्बत करती हैं और पाक दामन जिंदगी गुजारना चाहती हैं क्योंकि मोहब्बत मियाँ और बीवी की सूरत में जायज़ है तो लवर जो होती हैं कि वो भी उस सूरत में जब वो आपस में शादी करना चाहें जस्ट ये नहीं कि वो लवर हैं गर्ल फ्रेंड है बॉय फ्रेंड है ज़िंदगी गुजार रही हैं एक साल दो साल पाँच साल आठ साल उसके बाद फिर छोड़ दिया फिर कहीं और जाके अपना दिल लगा लिया शादी कहीं और कर ली ऐसा नहीं बल्कि ये उन्हीं के लिए वज़ी है कि जो मोहब्बत करती हैं अपने लवर के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहती हैं फिर उससे से ही शादी करना चाहती हैं तो वो लोग ये अमल करें उन्हीं के लिए इस अमल की इजाज़त भी है अदरवाइज़ बाकी लोग वीडियो को छोड़ दें वो स्किप कर दें इस वीडियो को ना देखें वहल ये है और आम पाक की पहली सूरत है सरतल फ़ात मकिया ये सर इसको पढ़ना है इसके पढ़ने का तरीका कि आऊदबिल्लमीन शजी बसमिल्लामदिल्लाबीन ये इसको पढ़ना है आपने कि अव्वल आखिर ग्यारह ग्यारह मरतबा जरुद इब्राहिमी और दरमियान में इक्कीस मरतबा या इकतालीस मरतबा इक्कीस या इकतालीस कम से कम इकतालीस इक्कीस होगा और मैक्सिमम इकतालीस एक सौ एक हज़ार ग्यारह हज़ार जितना आपको दिल करें और साथ में ये कोशिश करनी है कि इसमें आऊज़बिल्ला को भी हर बार ही पढ़ना होगा रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम आऊज़बिल्लमी रब्बिल आलमीन तो हर बार आऊज़बिल् को भी साथ पढ़ना है बिस्मिल्लाह को और रहीम की मीम को लाम के साथ मिलाकर पढ़ना है आपने तो इसके पढ़ने का तरीका ये है कि जो लवर है आपका वो आपके करीब हो दूर हो इस मुल्क में हो आउट ऑफ कंट्री हो जहाँ मर्ज़ी हो वो तो उसका तस्वर करते हुए या उसकी तस्वीर सामने रखकर आपने ये अमल करना है तो तीन दिन आपने मुसलसल इस अमल को करना है अगर पहले दिन आपने इक्कीस बार पढ़ाया तो दूसरे और तीसरे दिन भी आपको इक्कीस बार ही पढ़ना होगा अगर पहले दिन आपने इकतालीस बार पढ़ाया है तो दूसरे और तीसरे दिन भी, तो तीस भी आपको फिर इकतालीस बार ही पढ़ना पड़ेगा इससे फिर आपने रद्दबदल नहीं करना बिल्कुल तो ये आइए आपने अमल करना है उसके बाद आपने जब ये अमल कर लेंगे तो महबूब का तस्वर करते हुए फिर उसके बाद आपने दुआ करनी है कि या अल्लाह मुझे पाक दामन जिंदगी गुजारने के लिए मुझे मेरे महबूब से मिला दे फिर आपकी शादी हो जाएगी जब तो इन शह जिंदगी में कभी आप दोनों को तकलीफ नहीं होगी जिंदगी में कभी आपका लवर आपका महबूब आपको तकलीफ आपको दुख नहीं देगा इन जब आपने अमल कर लेना है अमल करने के बाद फिर आपने अपने दोनों हाथों पर फूक मार देनी है दोनों हाथों पर फूंक मारकर अपने सर के बारों से लेकर पांव के अंगूठे तक अपने पूरे जिस्म के ऊपर आपने फिर अमल करना है हाथों पर फूंक मारी होगी तो उन हाथों को फेर देना है यूं आपका जिस्म के ऊपर एक, एक मतलब दम हो जाएगा तो तीन दिन आपने ये भी करना है एक एक मतलब तीन दिन आपने अमल करना है इनशाला इसी दौरान ही आपको इसका रिजल्ट मिलेगा इसी दौरान ही आपके महबूब जो है वह आपसे रब्ता करेगा आपके पास आएगा आपसे बात करने की कोशिश करेगा आपके वालदेन को यानी आपसे निकाहा करने की ख्वाहिश को ज़हर करेगा इन दुआ है कि अल्लाह पाख तमाम जड़ों को सही सलामत रखे और तमाम जड़ों को पाक दामन जिंदगी गुजारने की तफीक रसीद फरमाए आमी आमीन अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह